today we will start from where we left. We will start doing from the wave optics, the interference part, and we will complete the syllabus today. So let's start. If you should watch the video till end, and if you like, then do like the video, do comments, and do share our video, and don't forget to subscribe our channel if you are new to this. So start. The types of interference, as we have studied earlier, there are two types: constructive interference and destructive interference. Constructive interference, when the both waves are in phase. So phase difference is an even multiple of 5. We should all know that when the both waves are in same phase, then the phase difference will be an even multiple of pi. Then phi will be equal to 2 and pi, and when phi is equal to 2 and pi, on using the previous relation, the path difference will be is equal to an even multiple of lambda by 2, an even multiple of lambda by 2. It can also be said n lambda. And similarly, the time difference will be an even multiple of t by 2. Hence, it can be nt. In this condition, when constructive interference is, the phase difference will be an even multiple of pi, and the path difference will be an even multiple of lambda by 2, and the time difference will be an even multiple of t by 2. Okay? In this condition, the resultant amplitude, as we all know, the phase difference is an even multiple of pi, 2 and pi, then A, the amplitude will be is equal to under root A1 square plus A2 square plus 2A1A2 cos pi, and cos 2 and pi is 1, and so it will be A1 plus A2 the whole squared and the under root, both will be cancelled out, and A will be maximum, the amplitude will be maximum, that is A1 plus A2. Similarly, the intensity will also be maximum, it will be I1 plus I2 plus 2 root I1 I2, and cos pi will be 1, hence root I1 plus root I2 whole squared. This will be maximum intensity. In case of destructive interference, the boats will be in opposite phase. Hence, phase difference will be an odd multiple of pi, that is 2n minus 1 into pi. Hence, similarly, the path difference will be an odd multiple of lambda by 2, that is del is equal to 2n minus 1 into lambda by 2. And the time difference will also be an odd multiple of t by 2, that is delta t will be equal to 2n minus 1 into t by 2. In this case, that the amplitude will be minimum because the cos pi will be minus 1, that is an odd multiple of pi, and it will be a1 minus a2 whole square and under root, which will result into a1 minus a2. Similarly, the intensity will also be minimum. It will be root I1 minus root I2 whole square. These are the concepts of the interference of constructive and destructive interference. Some important golden key points. As interference always follow law of conservation of energy, we can find out average intensity by finding out the arithmetic mean of maximum and minimum intensity, which is also equal to I1 plus I2. And it is also equal to A1 square plus A2 square when K is equal to 1. And we all should know that intensity is directly proportional to the width of the slit and is directly proportional to the amplitudes squared. We do know that the intensity is directly proportional to amplitudes squared, but it is also directly proportional to the width of the slit, that is the two slits and the width between them. The width of the slit's width. It will be a circle of certain radius. Their radius is the following width. Hence, I1 by I2 is equal to W1 by W2, and it is equal to A1 square divided by A2 square. Similarly, their maximum and I minimum will be equal to root I1 plus root I2 whole square and by root I1 minus root I2 whole square. And this root I1 plus root I2 by root I1 minus root I2 result into A1 plus A2 divided by A1 minus A2 whole square. And this A1 plus A2 is A maximum and A1 minus A2 is A minimum, hence the x square. As we all know, I is proportional to amplitude square. This is proof like that. The important point, the fringe visibility, which is equal to I maximum minus I minimum divided by I maximum plus I minimum into 100%. And when I minimum is 0, when the minimum intensity is 0, which will be taken when the fringe visibility is a maximum, when the both slits are of equal width, then I1 is equal to I2, then root I1 minus root I2 whole square will be equal to 0. In this case, the fringe visibility will be best and equal to the 100%. These are the concepts involved in the form of interference. And now I will start some actually good questions. We have two waves represented by y1 is equal to 4 sine omega t and y1 is equal to 3 sine omega t plus pi by 3 interfere at a point. We have to find out the amplitude of the resulting wave. The resulting wave amplitude will be equal to a1 square plus a2 square into a1a2 cos phi. Here cos phi is pi by 3 will be equal to 1 by 2 and 4 into 3 into 1 by 2 into 2. That is 12 here, and 4 square 16 plus 9 25 plus 12, that is under root 37, which is nearly equal to 6. Okay, which is nearly equal to
6. The required answer. The resultant amplitude will be like this. Okay, let's start now. Next question. We have two beams of light having intensity I and 4I which interfere to produce a fringe pattern on a screen. They are interfering to produce a fringe pattern on a screen. The phase difference between them is pi by 2. Okay, the phase difference between them is pi by 2 at point A and 2 pi at point B. We have to find intensity at point A as well as at point B. And we will then find out the difference between the resultant intensities. Okay, we have to find the resultant intensity. We'll have the formula I1 plus I2 and 2 root I1, root I2 and cos phi. The resultant intensity at point A will be I plus 4i and then 2 root I root 4i into cos pi by 2 which will result into 0 of the whole time. And 4i plus I will give 5i. Similarly, the resultant intensity at B will be I plus 4i plus 2 root I into root 4i and cos 2 pi which is equal to 1. And this 2i, 4i and this 5i becomes 9i. Okay. Similarly, the difference between the intensities will be 4i. Okay. Now let's start the next question. In the interference pattern of the slit widths are in the ratio 1 is to 9. We have to find the ratio of the minimum and the maximum intensity. We all know that I1 by I2 is equal to W1 by W2. There is one method. You can also try the another one of following this. Then I1 by I2 is equal to 1 by 9. Let us take that I and 9i. Similarly, A1 by A2, as it is also directly proportional to A1 square, will be I mean 1 by 3, that is A and 3A. Then I minimum will be is equal to A1 minus A2 whole square and A1 plus A2's whole square. A1 minus A2 gives 2, so this square 4. And A1 plus A2 gives 16 and is equal to 1 is to 4. Okay, this is the required question. It's easy, you just have to follow the steps of the question. And then the next question is, the intensity variation in the interference pattern obtained between the two. So in this question, we can obviously find the I minimum and I maximum ratio easily with the help of the formulas. Now the next question is also very easy. So let's start in Hindi. The intensity variation in the interference pattern obtained with the help of two current sources 5% of the average intensity. We have to find the ratio of the intensity of the two sources. इसका मतलब क्या है? हमें I maximum by I minimum पता कर लेना है and then I1 by I2 कैसे पता करेंगे? यहाँ कहा जा रहा है कि intensity variation 5%. अगर आप मान लेते हो कि I आपका 100 है, then I maximum क्या होगा? एक 100 तो दूसरा 5 का ही difference होगा, 5 होगा, that is 105. और उसी तरीके से एक 100 मतलब क्या है? I maximum और I minimum में 5-5 का अंतर रहेगा. ओके आई मैक्सिमम 105 हो जाएगा और आई मिनिमम 95. इस इंटेंसिटी वेरिएशन का मतलब यही है, यानी 100 प्लस 5 हो जाएगा मैक्सिमम में एंड 100 माइनस 5 हो जाएगा मिनिमम में. इसका मतलब है कि एक आई 100 होगा और दूसरा 5. ठीक है, तो इससे हम क्या निकाल रहे हैं? आई मैक्सिमम बाय मिनिमम का रेशियो 21:19 और इसी से हमें A1 A2 वाला भी आप यूज़ कर सकते हो, रूट I1 रूट I2 वाला भी यूज़ कर सकते हो. ज़्यादा आसान है, इसको यूज़ करना होता तो आप इसी को यूज़ कर लो. हेंस A1 प्लस A2 डिवाइडेड बाय A1 माइनस A2 का होल स्क्वायर इज इक्वल टू 21:19. स्क्वायर इधर गया रूट. 21:19 को आप निकालोगे ना तो क्या आएगा? 1.05 आएगा. आप लॉन्ग डिविजन मेथड से रूट निकाल सकते हो. हेंस A1 प्लस A2 होगा. ओके तो हम इससे क्या निकाल सकते हैं? देख रहे हैं कि A1 प्लस A2 इस तरीके से 1.05 A1 माइनस 1.05 A2 आया. ये इधर आया तो 2.05 A2 बन गया एंड ये इधर गया तो 0.05 A1. हेंस A1 बाई A2 जो हो जाएगा 2.05 डिवाइडेड बाई 0.01, दैट इज़ 41:1. हेंस I1 बाई A2 इसका स्क्वायर का रेशियो, दैट इज़ 1681:1. तो उसको नियरली 1680 लिया गया है. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आसानी से बन गया. Now the waves emitted by two identical sources produce intensity of k unit at a point on the screen where path difference between them is lambda. Then we have to find intensity at that point where path difference is lambda by 4. तो अगर phase difference देखे तो phi 1 will be equal to, phi का अगर relation देखे तो 2 pi into del by lambda, del which is path difference. अगर path difference lambda then phi 1 is equal to 2 pi by lambda
इंटू लैम्डा, यानी कि फाई वन क्या हो जाएगा, टू पाई। तो अगर फाई टू निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, पाई बाई टू। तो इसी तरीके से आई वन जो है, आई नॉट, क्योंकि आइडेंटिकल कहा जा रहा है, यानी आई नॉट प्लस टू रूट आई नॉट कॉस टू पाई विच इज़ वन, एंड दैट विल रिजल्ट इन फोर आई। यानी शुरुआत में के यूनिट कहा गया था, यानी आई क्या है, के बाई फोर है। अब आगे बढ़ते हैं सेकेंड केस के लिए, जिसमें कहा जा रहा है पाथ डिफरेंस लैम्डा बाई फोर है। जैसे फेस डिफरेंस हमारा क्या आया था, पाई बाई टू, तो पूरा टर्म कैंसिल हो गया जीरो के फॉर्म में, पाई बाई टू हो गया। और इसी वजह से ये जो आई नॉट आई नॉट टू आई नॉट, यही बस बचा। अब हम क्या कह सकते हैं कि आई नॉट यहाँ तो हम पहले निकाले कि के बाई फोर है, यहाँ पुट करेंगे, देन जो हमारा नया इंटेंसिटी होगा वो के बाई टू हो जाएगा। तो यही हमें निकालना था, आंसर आ गया। तो ये तो हमने डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस पे निकाला। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, जिसको शॉर्टकट में YDSE भी कहते हैं। कहा जाता है ह्यूजन के अनुसार लाइट एक वेव है, जो कि हमने इस एक्सपेरिमेंट के हिसाब से प्रूफ किया है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या किया गया, एक सोर्स लिया गया, यहाँ पर सोडियम लैम्प जो कि येलो कलर देता है, एक्चुअली वो हमारे आई कैचिंग बहुत है इसीलिए वही ले रहे हैं। तो ये एक नैरो स्लिट लिया गया एस, जो कि एक मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट से शुरू किया गया, जो कि वेव फ्रंट सारे डायरेक्शन में सेंड करता था। इस तरीके से हम देख सकते हैं कि यहाँ ऐसे एक नैरो स्लिट होगा सोडियम लैम्प का, यहाँ से लाइट निकल रहा है मोनोक्रोमेटिक, जो कि वेव फ्रंट सारे डायरेक्शन में सेंड कर रहा है। स्लिट और एस वन और एस टू दो अलग अलग स्लिट्स की तरह एक्ट करेंगे, अलग अलग सोर्सेज, जिनका जो फेज डिफरेंस होगा वो अभी भी सेम है, वेवलेंथ अभी भी सेम है, यानी ये दोनों कोहेरेंट सोर्सेज के तौर पर एक्ट करेंगे। ये सेकेंडरी वेवलेंथ देंगे, जिसका हर एक पॉइंट एक सेकेंडरी वेवलेट बनाएगा, जो कि हमने ह्यूजेंस प्रिंसिपल में पढ़ा था। सेम फेज में है, सेम फ्रिक्वेंसी में है, ये वेव्स सुपर इम्पोज करेंगे अलग अलग पॉइंट्स पे स्क्रीन के। इस तरीके से इंटरफेरेंस पैटर्न प्रोड्यूस होगा, अल्टरनेट डार्क एंड ब्राइट फ्रिंजेस बनेंगे, डार्क एंड ब्राइट बैंड्स स्क्रीन पर, जिन्हें हम इंटरफेरेंस फ्रिंजेस कहते हैं, जो कि कुछ कुछ दूरी पर बनेंगे। ठीक है, और एक्चुअली स्क्रीन की कुछ दूरी पर ही है स्लिट्स से। जो सेंट्रल फ्रिंज होगा वो हमेशा ही ब्राइट होगा, ठीक है, सेंट्रल फ्रिंज हमेशा ही ब्राइट होता है, जिसको सेंट्रल मैक्सिमा कहते हैं। ध्यान से देख लीजिए, ये हमारा मेन सोर्स था जहाँ से हमने मोनोक्रोमेटिक लाइट दिया, फिर ये दो सोर्सेज में बट गया, यानी कोहेरेंट सोर्सेज में, और फिर ये रहा हमारा पहला सेंट्रल फ्रिंज जो कि ब्राइट होता है, और फिर ये अल्टरनेट डार्क एंड ब्राइट बैंड्स देगा। ठीक है, ये डी दूरी पर था ये स्क्रीन इस इन दोनों स्लिट से। अब कहा जाता है कि इंटरफेरेंस में एनर्जी हमेशा ही कंजर्वड होता है, इससे ये पता चल रहा है कि एनर्जी जो है रीडिस्ट्रीब्यूटेड है डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस रीजन में। अगर इन दोनों में से कोई एक स्लिट अगर क्लोज हो जाता है तो इंटरफेरेंस पैटर्न डिसअपीयर कर जाएगा। क्यों? अब आप सोचो कि एक ही तरफ से वेव से ही निकलेगा, दूसरी तरफ से बंद हो जाएगा, तो कहाँ से इंटरफेरेंस होगा? इसका मतलब दो कोहेरेंट सोर्सेज तो चाहिए ही चाहिए अगर आप इंटरफेरेंस पैटर्न बनाना चाहते हो। और अगर वाइट लाइट को आप पैरेंट सोर्स लेते हो तो फ्रिंजेस कलर्ड होंगे और अनइक्वल विड्थ के होंगे, इसलिए वाइट लाइट लेना उतना अच्छा नहीं है। तब भी आपको याद रखना चाहिए कि अगर आप यहाँ पे वाइट लाइट लेते हो, मोनोक्रोमेटिक लाइट नहीं ले रहे हो, वाइट लाइट ले रहे हो जो कि एक्चुअली सेवन कलर्स का मिक्सचर है पैरेंट सोर्स, तो फ्रिंजेस क्या होंगे, अलग अलग कलर के होंगे, रेड ब्लू इंडिगो, और अनइक्वल विड्थ होगा, विड्थ इज़ नॉट गोइंग टू बी द सेम। ओके, लेकिन एक बात तय है कि सेंट्रल फ्रिंज जो होगा वो वाइट होगा, यानी कि अगर हमने वाइट लाइट पैरेंट सोर्स की तरह लिया तो अलग अलग कलर के फ्रिंजेस होंगे, अनइक्वल विड्थ के होंगे, और सेंट्रल फ्रिंज वाइट होने वाला है, क्योंकि हम जानते हैं कि वॉयलेट का जो लिस्ट सबसे कम वेवलेंथ होता है, इसीलिए वो सबसे पास पाया जाएगा सेंट्रल वाइट फ्रिंज के, और सबसे दूर पाया जाएगा क्या, रेड, क्योंकि वॉयलेट का जो वेवलेंथ है वो सबसे कम है, लीस्ट है, तो जो फ्रिंज होगा वो पास पास जो होगा सेंट्रल वाइट फ्रिंज के वो क्या होगा, वॉयलेट होगा, और सबसे दूर क्या होगा, रेड। तो ये आपका रीज़न आगे समझ में आएगा कि क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ, क्योंकि जो दूरी होता है ना वो एन लैम्डा बाई टू टू एन माइनस वन लैम्डा बाई डी होता है, तो एक्चुअली लैम्डा पर डिपेंड करता है, और लैम्डा जिसका कम तो उसका दूरी भी कम, और लैम्डा जिसका ज़्यादा उसका दूरी भी ज़्यादा। अब हम शुरू कर रहे हैं एनालिटिक्स कंडीशंस फार्मूलाज, तो शुरुआत करते हैं कंडीशन फॉर ब्राइट एंड डार्क फ्रिंजेस। तो ब्राइट फ्रिंज के लिए क्या, अब ध्यान देना थोड़ा, डी हमें डिस्टेंस लिया है स्लिट्स और प्लेन्स के बीच में, ओके, और छोटा डी हमने डिस्टेंस लिया है स्लिट्स के बीच में, ओके। ब्राइट फ्रिंजेस जो होते हैं वो हमेशा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के कारण होते हैं, यानी जहाँ जहाँ ब्राइट फ्रिंजेस होगा वहाँ एम्पलीट्यूड मैक्सिमम, इंटेंसिटी मैक्सिमम, यानी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जहाँ होगा वही ब्राइट फ्रिंजेस होगा।
यानी कंस्ट्रक्टिव इंटरफ्रेंस के लिए क्या होना चाहिए कि पार्ट डिफरेंस जो होता होना चाहिए वो इवन मल्टीपल होना चाहिए लैम्डा बाई टू का. अब हम पार्ट डिफरेंस कैसे निकालें, मान लेते ये कोई पॉइंट पी है. ओके, पी पे अगर आप पार्ट डिफरेंस निकालना चाहते हो तो हम देख सकते हैं. हमने क्या सीखा पार्ट डिफरेंस के बारे में, दूरी को माइनस करते हैं सोर्स से. तो इस पॉइंट पर एक तो एस टू पी है, एक तो एस वन पी है, तो हमें क्या चाहिए पार्ट डिफरेंस, डेल इज गोइंग टू बी पी एस टू माइनस पी एस वन, यानी पी एस टू माइनस पी एस वन. देन पाथ डिफरेंस ये हो गया, और यही जो है ना पी एस टू माइनस पी एस वन, ये एस टू एल होगा. क्या होगा, एस टू एल. हम अप्रॉक्सीमेट में ले रहे हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा चेंज नहीं आने वाला. इसका परपेंडिकुलर अगर इस पर ड्रॉ किया जाए तो दोनों के पाथ का डिफरेंस जो है, दोनों लाइंस का डिफरेंस जो है, वो एस टू एल होगा. और ये एस टू एल आप आसानी से कैसे निकाल सकते हो, ध्यान दीजिएगा थोड़ा. ये जो हमारा सेंटर होता है ना, इस सेंटर से जो एंगल बनता है उस पॉइंट का, वही थीटा लिया गया है. इस सेंटर से उस पॉइंट का जो एंगल है वो क्या लिया गया है, थीटा लिया गया है. सेंटर से उस पॉइंट का एंगल थीटा लिया गया है, और यही थीटा अब हम अगर ट्रिग्नोमेट्री में ज्योमेट्री लगाए तो यही थीटा, ये भी वही थीटा है, ये जो एंगल है ये भी वही थीटा है, और ये थीटा है, ये हमारा पाथ डिफरेंस है, और ये इवन मल्टीपल है लैम्डा बाई टू का. इस ट्रायंगल में भी, जैसे कि ये पी सी ओ ट्रायंगल जो था, इसमें देख सकते हैं हम कि टैन थीटा जो है वो एक्स एन बाई डी है. ये जो थीटा है और ये थीटा दोनों सेम है, दैट इज एंगल एस टू एस वन एल इज इक्वल टू पी ओ सी. देन टैन थीटा इज इक्वल टू एक्स टू द एक्स एन, ये दूरी है उस पॉइंट का सेंटर सेंट्रल फ्रिंज से, डिवाइडेड बाय डी डिस्टेंस बिटवीन द स्लिट्स एंड द स्क्रीन. और ये जो ट्राइंगल है एस वन एस टू एल, जो हमारा साइन थीटा है, साइन थीटा इज गोइंग टू बी परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, दैट इज द पाथ डिफरेंस डिवाइडेड बाय डी. ओके, और क्योंकि हम जानते हैं पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होना चाहिए ब्राइट फ्रिंजेस के लिए, देन डेल इज इक्वल टू व्हाट, यहाँ साइन थीटा हमने लिया, डी साइन थीटा हो गया डेल हमारा, यानी पाथ डिफरेंस इज इक्वल टू डी साइन थीटा. पाथ डिफरेंस इज इक्वल टू डी साइन थीटा. तो ब्राइट फ्रिंजेस के लिए डी साइन थीटा जो होना चाहिए वो एन लैम्डा होना चाहिए. अगर थीटा स्मॉल है ना, तो ये जो टैन थीटा और साइन थीटा दोनों नियरली इक्वल है, एक्स बाई डी इज इक्वल टू डेल बाई डी. और जो डिस्टेंस आप पता करना चाहते हैं ब्राइट फ्रिंजेस का सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज से, वो क्या हो जाएगा, लैम आई मीन डेल डी डिवाइडेड बाय डी. और यही डेल क्या है हमारा, एन लैम्डा है, यानी जो हमने डेल लिया है ये क्या है, एन लैम्डा है. साइन थीटा और टैन थीटा नियरली इक्वल है, तो यही जो हमारा डेल है पाथ डिफरेंस से, ये एन लैम्डा है. इसीलिए जो डिस्टेंस होगा ब्राइट फ्रिंज का सेंट्रल फ्रिंज से, यानी ब्राइट सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज से, वो क्या होने वाला है, एन लैम्डा डी डिवाइडेड बाई डी. वहाँ पर कैपिटल जी जो डी जो है वो डिस्टेंस है स्लिट्स और स्क्रीन के बीच का, और डी जो है वो स्लिट्स के बीच का डिस्टेंस है. एंड डिस्टेंस ऑफ एंथ ब्राइट फ्रिंज फ्रॉम द सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज इज एन लैम्डा डी बाई डी. कैसे आया, हमने सबसे पहले पाथ डिफरेंस निकाला, डेल माना, ये एंगल थीटा माना, और बीच वाले का एंगल को भी थीटा माना. टैन थीटा एक्स एन बाई डी हो गया, और साइन थीटा डेल बाई डी हो गया, दोनों नियरली इक्वल हो गया. एंड दोनों को इक्वेट किया हमने, और एक्स एन क्या निकला, डेल डी बाई डी, और डेल यहाँ पर क्या था, एल लैम्डा, क्योंकि ये ब्राइट फ्रिंज था. और वही ये अगर डार्क फ्रिंज होता तो अब डेल क्या हो जाता, टू एम माइनस वन इंटू लैम्डा बाई टू. तो वो जो एम है, क्योंकि यहाँ एन माना है तो हम यहाँ एम मान रहे हैं अलग करने के लिए, एंड सो इट विल बी वॉट. वहाँ हमने क्या लिया था कि इवन मल्टीपल, यानी टू एन इंटू लैम्डा बाई टू. अब क्या होने वाला है, टू एम माइनस वन इंटू लैम्डा बाई टू, यानी अब डिस्टेंस क्या होगा इसका, डेल के जगह आ जाएगा टू एम माइनस वन डिवाइडेड बाई टू इंटू लैम्डा. दैट इज़ हमारा डिस्टेंस जो होगा डार्क फ्रिंज का, यानी अंधेरे वाले फ्रिंज का सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज से, वो टू एम माइनस वन इंटू लैम्डा डी डिवाइडेड बाई टू डी. टू एम माइनस वन इंटू लैम्डा डी डिवाइडेड बाई टू डी. ओके, समझ में आया अच्छे से. डिस्ट्रक्टिव इंटरफ्रेंस के लिए पार्ट डिफरेंस क्या होगा, ऑड मल्टीपल लैम्डा बाई टू का, और फॉर्मूला में जब हम डालेंगे एन, यहाँ पे डेल था ना, डेल डी बाई डी, और डेल के जगह हम टू एम माइनस वन लैम्डा बाई टू डाल दिए, तो यही हमारा डिस्टेंस आ गया. अब हमसे पूछा जाए कि हमारा फ्रिंज वृत्त क्या होने वाला, तो पहले हम ये डायग्राम देख लेते हैं. ये हमारा सेंट्रल राइट फ्रिंज है, ये बीचों बीच इसका डिस्टेंस x इज इक्वल टू जीरो माना जाता है. इक्वल डिस्टेंस पर ये खत्म होता है, और फिर पहला डार्क फ्रिंज शुरू होता है, फिर उसके बाद पहला ब्राइट फ्रिंज शुरू होता है, फिर सेकेंड डार्क, फिर सेकेंड ब्राइट. तो शुरुआत ब्राइट के बाद तो डार्क आ रहा है क्योंकि अल्टरनेट है ना. ओके, ब्राइट सेंट्रल फ्रिंज से सब सेम दूरी पर होते हैं. तो हमसे पूछा जाता है कि फ्रिंज विड्थ क्या होने वाला है, तो जो डिस्टेंस होता है ना सक्सेसिव ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस के बीच में, वही फ्रिंज विड्थ कहलाता है. सक्सेसिव, अब अगर इस ब्राइट फ्रिंज और इस डार्क फ्रिंज के बीच का दूरी देखें तो वो फ्रिंज विड्थ है.
इस डार्क फ्रिंज, आई मीन ये पहला डार्क है, ये ब्राइट है, इन दोनों का बीच का दूरी हमारा विड्थ है, फ्रिंज विड्थ, ये वाला डार्क, ये वाला ब्राइट के बीच में का दूरी, ये वाले डार्क, ये वाले ब्राइट का बीच का दूरी, ये सब क्या है हमारा फ्रिंज विड्थ। अगर आप ध्यान से देखना चाहते हो तो देखो, ये जो दूरी देख रहे हो ना, ये रहा मेरा सेकेंड डार्क और फर्स्ट ब्राइट के बीच का दूरी, ये हमारा बीटा, यही हमारा फ्रिंज विड्थ। और आप कहाँ कहाँ ले सकते हो, बीचों बीच से शुरू करते, कोने से शुरू नहीं करते, इन दोनों के बीच का दूरी देखो, इसके बीचों बीच से उसके बीचों बीच तक, यानी एक ब्राइट से अगले वाले डार्क के बीच का दूरी ही क्या होता है हमारा फ्रिंज विड्थ। ठीक है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, सक्सेसिव कहा गया है, अगर एन हम ब्राइट लेते हैं, क्योंकि पहले ध्यान दीजिएगा, अगर पहला हम डार्क लेते हैं और दूसरा हम ब्राइट ले, यहाँ कहा गया है ना, आई एम सॉरी मुझसे कुछ गड़बड़ हुई है, ध्यान दीजिएगा, एक्चुअली में यहाँ सक्सेसिव डार्क ब्राइट नहीं, ब्राइट ब्राइट और डार्क डार्क के बीच की बात हो रही है, फर्स्ट ब्राइट सेकेंड ब्राइट के बीच का, फर्स्ट डार्क सेकेंड डार्क के बीच का जो दूरी होता है वो होता है फ्रिंज विड्थ। ये गड़बड़ हुई, सेकेंड डार्क और देखो फर्स्ट डार्क के बीच का दूरी ही फ्रिंज विड्थ है, या देखो फर्स्ट ब्राइट और सेकेंड ब्राइट के बीच का दूरी, यानी अल्टरनेटिव नहीं, सक्सेसिव जो ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस हैं उनके बीच का दूरी जो है वही हमें क्या देता है फ्रिंज विड्थ, क्या देता है फ्रिंज विड्थ। उसी तरह इस दोनों के बीच का दूरी हमें दे रहा है फ्रिंज विड्थ। सक्सेसिव, समझ में आया, यानी दो सक्सेसिव, पहला डार्क सेकेंड डार्क के बीच का दूरी फ्रिंज विड्थ हुआ, यहाँ भी देखिए पहला डार्क सेकेंड डार्क के बीच का, पहला ब्राइट सेकेंड ब्राइट के बीच का दूरी फ्रिंज विड्थ हुआ, तो समझ में आया आपको। तो अगर हम ब्राइट कंसीडर करके चले तो ब्राइट फ्रिंजेस पहला अगर एन पढ़ लेते हैं, एन पढ़ लेते हैं, मान लेते हैं ये एन वाला एंथ ब्राइट फ्रिंज है और ऊपर कुछ दूर बाद एन प्लस वन ब्राइट फ्रिंज है, तो दोनों के डिस्टेंस को माइनस करेंगे, एक्स एन प्लस वन माइनस एक्स एन, देन ये क्या होने वाला है एन प्लस वन लैम्डा डी बाई डी माइनस एन लैम्डा बाई डी डिवाई डी, इसलिए क्या हो गया लैम्डा डी बाई डी, यानी फ्रिंज विड्थ क्या होता है लैम्डा डी बाई डी, फ्रिंज विड्थ इज गोइंग टू बी लैम्डा डी बाई डी। समझ में आ गया अच्छे से, ओके अब हम आगे चलते हैं, सॉरी आगे चल रहे हम लोग। नेक्स्ट है एंगुलर फ्रिंज विड्थ, एंगुलर फ्रिंज विड्थ क्या होता है इसके बारे में भी जानना चाहिए, कि हमारा फ्रिंज विड्थ है सक्सेसिव डार्क फ्रिंजेस के बीच का दूरी फ्रिंज विड्थ लिया, एंगल क्या बना रहा है अल्फा, एंगल क्या बना रहा है अल्फा। एक बात तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि थीटा इज इक्वल टू एल बाई आर, थीटा इज इक्वल टू एल बाई आर, ये जो अल्फा है यही हमारा एंगुलर फ्रिंज विड्थ है, यहाँ एल क्या है बीटा मान लेते हैं और r क्या है d जो दूरी था, hence alpha will be equal to beta by d और beta क्या है lambda d by d, hence divide करने पर क्या आएगा lambda by d, यही हमारा क्या angular fringe width, ये हमारा क्या है angular fringe width, समझ में आया, ये हमारा क्या angular fringe width, कैसे हुआ alpha is equal to beta by d and beta क्या पता था हमको, बीटा था हमारा लैम्डा डी बाई डी, जो मैंने पहले ही निकाल लिया था लैम्डा डी बाई डी, इसको जब हमने डिवाइड किया किससे डी से तो हमें क्या मिला लैम्डा बाई डी, समझ में आया एंगुलर फ्रिंज विड्थ क्या होता है लैम्डा बाई डी। तो अगर हमसे कहीं रिलेशन के बारे में पूछा जाए कि क्या रिलेशन है, क्या अगर डी बढ़ेगा तो एंगुलर फ्रिंज विड्थ बढ़ेगा या नहीं, तो ऑब्वियसली देख रहे कि वो तो कैंसिल आउट हो गया, तो उससे उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। अब कुछ और निकाला गया देख लेते हैं, nth ब्राइट फ्रिंज का दूरी n लैम्डा डी बाई डी, यहाँ बीटा ले लिया गया और n1 और n2 के बीच का दूरी हमारा क्या होगा xn2 माइनस xn1, यानी n2 लैम्डा डी बाई डी माइनस n1 लैम्डा डी बाई डी, और जो लैम्डा डी बाई डी है वही बीटा है हमारा फ्रिंज विड्थ, यही बीटा है हमारा फ्रिंज विड्थ, और हम देख सकते हैं कि बीटा कॉमन ले लेंगे तो n2 माइनस n1। उसी तरह nth डार्क फ्रिंज क्या होगा 2m माइनस 1 लैम्डा डी बाई 2d, तो 2m माइनस 1 बाई 2 कॉमन ले लेंगे तो ये बीटा। इसी तरह nth और mth के बीच में क्या होगा 2m माइनस 1, देख रहे ध्यान से nth ब्राइट फ्रिंज और mth ब्राइट डार्क फ्रिंज से निकाला गया है। तो अगर nth पहले ब्राइट फ्रिंज नहीं पहले डार्क फ्रिंज आया होगा तो nth डार्क फ्रिंज के लिए बाद में और पहले ब्राइट फ्रिंज के लिए, यानी n d लैम्डा बाई डी और यहाँ 2m माइनस 1 d लैम्डा बाई 2d, d लैम्डा बाई d बीटा हो गया एंड माइनस 2m माइनस 1 डिवाइडेड बाई 2। इंपॉर्टेंट कन्वर्जन्स है याद रखना चाहिए अब कुछ इंपॉर्टेंट। अगर पूरे के पूरे अपैरेटिस को हम लोग लिक्विड में ले जाए जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू था तो क्या होगा, ऑब्वियसली जो वेवलेंथ होगा लाइट का वो चेंज कर जाएगा। आप सब जानते हो कि जैसे हम लोग मीडियम चेंज करते तो वेलोसिटी लाइट का चेंज होता है, और वेलोसिटी चेंज होता है तो वेवलेंथ भी चेंज होगा क्योंकि वो दोनों ही डायरेक्टली प्रोपोर्शन है, हेंस लैम्डा डैश जो होगा वो लैम्डा बाई म्यू होगा। अगर क्योंकि म्यू जो होगा वो ग्रेटर देन वन होने वाला है तो लैम्डा डैश जो होगा
वो कम होगा लैम्डा से, यानी प्रीवियस वाला लैम्डा से वो कम होने वाला है, यानी वेवलेंथ जो होगा डिक्रीज करेगा, और वेवलेंथ डिक्रीज करेगा एंड फ्रिंज विड्थ विल ऑल्सो डिक्रीज, इसलिए उस वो भी बाई म्यू हो जाएगा, एंगुलर विड्थ भी घट जाएगा। और अगर हम लोग डिस्टेंस बढ़ा दें यानी डी बढ़ा दें तो एंगुलर विड्थ पे तो कोई चेंज नहीं पड़ने वाला, मैंने पहले ही बोल दिया, लेकिन फ्रिंज विड्थ जो होगा वो क्या होने लगेगा, बढ़ने लगेगा लिनियरली, लेकिन इंटेंसिटी जो होगा वो डिक्रीज करने लगेगा। इंटेंसिटी आप सब जानते हो वो डिक्रीज करने लगेगा। इंटेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, आई वन प्लस आई टू टू रूट आई वन रूट आई टू कॉस फाई। ओके, अगर एक एडिशनल फेज डिफरेंस पाई क्रिएटेड किया जाए एक वेव में तो सेंट्रल फ्रिंज डार्क हो जाता है। याद रखिए जब आप एडिशनल फेज डिफरेंस क्रिएट करते हो पाई का किसी भी एक वेव में, देन सेंट्रल फ्रिंज बिकम्स डार्क। ओके, एक्स्ट्रा हमने किया ये फेज डिफरेंस क्रिएट पाई। और जब वेवलेंथ लैम्डा वन एन वन फ्रिंज लाने के लिए और इसी तरह लैम्डा टू एन टू फ्रिंज के लिए, तो एन वन लैम्डा वन जो होगा ना वो एन टू लैम्डा टू के इक्वल होगा। अगर लैम्डा वन जो है वो फ्रिंज एन वन लाने के लिए यूज़ किया गया और जो लैम्डा टू है उसी पॉइंट पर, यानी दोनों का दूरी सेम होने वाला है, यानी एन लैम्डा डी बाई डी, तो दोनों तो कैंसिल आउट हो गया, हेंस एन वन लैम्डा वन विल बी इक्वल टू एन टू लैम्डा टू। ओके, आप ये समझ गए होंगे, फ्रिंज एन वन फ्रिंज एन टू। इसी तरह वेव्स जो होते हैं दो कोहेरेंट सोर्सेज एस वन एंड एस टू इंटरफेयर कर जाते हैं स्पेस में, अगर स्पेस में इंटरफेयर करते हैं तो उनका जो शेप होता है फ्रिंज का वो हाइपरबोलिक हो जाता है, जिसपे एस वन और एस टू फोकाई की तरह एक्ट करते हैं। तो आप क्या सोचो कैसा होता होगा, कुछ इस तरीके का, जहाँ पर जो हमारा एस वन एस टू होगा वो यहाँ होता होगा, ये होगा हमारा एस वन, ये होगा हमारा एस टू, ये दोनों फोकाई की तरह एक्ट करेगा और ये सब हमारे फ्रिंजिंग पैटर्न्स होंगे। तो आप समझ रहे हो कैसा होने वाला है, ठीक है। इम्पॉर्टेंट ये है कि जब एडिशनल फेज डिफरेंस पाई क्रिएट हो तो सेंट्रल फ्रिंज डार्क हो जाता है, डिस्टेंस इंक्रीज हो तो एंगुलर विड्थ पे कोई असर नहीं पड़ता, फ्रिंज विड्थ लीनियरली इंक्रीज करता है, लेकिन इंटेंसिटी फ्रिंजेस का डिक्रीज करने लगता है, इंटेंसिटी फ्रिंजेस का डिक्रीज करने लगता है। अब कुछ एग्जाम्पल्स हैं, इंपॉर्टेंट होगा कि हम एग्जाम्पल्स कंप्लीट कर लें, ज़्यादा नहीं है तब भी ध्यान दीजिए। कहा जा रहा है लेजर लाइट दिया गया है वेवलेंथ 630 नैनोमीटर का, इंसिडेंट किया एक पेयर ऑफ स्लिट्स से और इंटरफेरेंस पैटर्न बनाया जिसमें ब्राइट फ्रिंजेस जो थे वो 8.1 मिलीमीटर से सेपरेटेड आउट थे और सेकंड लाइट जो था जिसमें फ्रिंजेस थे वो 7.2 मिलीमीटर से सेपरेटेड आउट। तो वेवलेंथ सेकंड का क्या होने वाला, अब आपको हम ध्यान से समझाते हैं। दोनों का फ्रिंज विड्थ गिवन है, बी वन बाई बी टू जो है वो लैम्डा वन बाई लैम्डा टू हो जाएगा, बी वन डालेंगे बी टू डालेंगे, लैम्डा वन डालेंगे तो लैम्डा टू नहीं निकलेगा, लैम्डा टू विल बी इक्वल टू बी टू लैम्डा वन डिवाइडेड बाई बी टू बीटा वन एंड बीटा टू इज इक्वल टू 7.2 एंड बीटा वन इज 8.1 एंड लैम्डा वन इज इक्वल टू 630। ऑन सॉल्विंग वी विल गेट 72 बाई 81 इंटू 630, दिस इज 8, दिस इज 9, दिस इज 70 एंड 8 इंटू 7 560 नैनोमीटर, यानी हमारा दूसरा जो वेवलेंथ था उसका 560 नैनोमीटर था। दूसरा एक अच्छा क्वेश्चन, कहा जा रहा है डबल स्लिट को इस वेवलेंथ से एलिमिनेट किया गया, स्लिट इतनी दूरी पर, यानी स्मॉल डी 0.1 सेंटीमीटर है, वेवलेंथ 6000 आर्मस्ट्रांग है, ओके, और जो डी है वो 1 मीटर है। आपको एंगुलर पोजिशन बताना है 10th मैक्सिमम का रेडियंस में, यानी वी हैव टू फाइंड द अल्फा विच इज इक्वल टू लैम्डा डिवाइडेड बाई डी एंड लैम्डा बाई टी, यू डू नो। ओके, तो वो तो सेंट्रल फ्रिंज के लिए था, उसी तरह जो एंगुलर पोजिशन होता है थीटा एन वो एन लैम्डा बाई डी हो जाता है, क्योंकि कैपिटल डी तो कैंसिल आउट हो जाता है, अब हम सब डालेंगे। हमें कौन सा वाला कहा गया, 10th वाला, ओके, मैक्सिमम यानी ब्राइट, 10 इंटू लैम्डा इज इक्वल टू 6×10⁻⁷ एंड इज इक्वल टू 10⁻³। इन एक्चुअली हमने डी क्या लिया है देख लेते ध्यान से, 10⁻⁰ एंड सेंटीमीटर, तो मीटर में कर लिया हमने। ओके, उसी तरह ये 6×10⁻⁷ मीटर में सब कैंसिल आउट होने पे क्या आया है, हमारा 10⁻⁶ जो 6 भी नहीं -4 10⁻³ रेडियंस। ऐसे पूछा गया दो एडजेसेंट बगल बगल वाले मिनिमा यानी दो डार्क फ्रिंजेस के बीच का दूरी, यानी हमें विड्थ पूछा गया, लैम्डा डी बाई डी सब पुट करेंगे 6×10⁻⁷ इंटू 1/1×10⁻³ दैट इज 6×10⁻⁴ दैट इज 0.6 mm सेपरेशन होगा। नेक्स्ट अच्छा क्वेश्चन कहा जा रहा है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में फ्रिजेस जो है 1 मीटर की दूरी पर है डबल स्लिट से, जिसका सेपरेशन जो था 0.12 mm था,
यानी कि क्या कहा गया, फ्रिंजेस क्या एक मीटर दूरी पर है, डबल स्लिट ऑफ सेपरेशन यानी कैपिटल डी 1 मीटर, स्मॉल डी 0.12। हमें डिस्टेंस पता करना है थर्ड डार्क बैंड का, तो थर्ड डार्क बैंड आप सोच लो 2 × 3 दैट इज 6 − 1 5 डिवाइडेड बाई 2, 5/2 इंटू डी डालेंगे हम 1 डाल देंगे 1 मीटर, और सेंटीमीटर में जाता है तो सेंटीमीटर में ला सकते हैं, सेंटीमीटर में लाते हैं 100, एंड इसको भी हम 6 × 10⁻⁷ डिवाइडेड बाई 2 × 0.012, ओके मिलीमीटर था ना, तो सबको सॉल्व करने पे क्या आता है हमारा 1.25 सेंटीमीटर। दिस इज़ द रिक्वायर्ड डिस्टेंस ऑफ द थर्ड डार्क बैंड। उसी तरह हमें थर्ड ब्राइट बैंड का चाहिए था, तो एन लैम्डा डी बाई डी उसको भी पुट करेंगे एंड विल बी 1.5 सेंटीमीटर। ये देखिए थोड़ा दूरी पर है क्योंकि पहले डार्क बैंड आया फिर वाइट बैंड आया। सॉल्व कर लीजिए, आपका ही कैलकुलेशन स्ट्रांग होगा। स्क्रीन को पॉज करके सॉल्व कर लीजिएगा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, एक यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में 2 स्लिट्स को इल्यूमिनेट किया क्या इस वेवलेंथ से, और जो डिस्टेंसेस था फ्रिंजेस के बीच में वो 0.2 यानी बीटा तो ये होने वाला है, ओके द डिस्टेंस बिटवीन द फ्रिंजेस, और सारे के सारे एपरेटस को क्या किया गया, पानी में डुबा दिया गया। तुम्हें पता ना एंगुलर फ्रिंज विड्थ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी गिवन है, ओके तो हम देख रहे हैं फ्रिंजेस के बीच का दूरी जो है वो 0.2 है, वेवलेंथ पता है हमें, तो मान लेते हैं हम लोग कि जो हमारा डी था ना वो 1 था, तो देन अल्फा एयर में क्या हुआ, एंगुलर फ्रिंज विड्थ 0.2 और वो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लैम्डा के, देन एयर बाय वाटर पुट किया गया और वाटर में जो अल्फा आया वो अल्फा एयर इंटू लैम्डा वाटर डिवाइडेड बाई लैम्डा एयर, इस तरीके से लैम्डा एयर बाय म्यू। इसी तरीके से शुरुआत में क्या था, लैम्डा शुरुआत में 5890 और नीचे म्यू है, यूज़ करेंगे अच्छे से, तो म्यू को अच्छे से यूज़ किया हमने तो म्यू नीचे आ गया क्योंकि वाटर में लैम्डा बाय म्यू हो जाता है 0.2, म्यू या 4 ऊपर 3, ये कितने बार में कटेगा 0.05 और यहाँ 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 0.15 हो गया हमारा एंगुलर फ्रिंज विड्थ वाटर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर पाथ डिफरेंस जो एक पॉइंट पर 171.5 टाइम्स है वेवलेंथ का, यानी डेल इज इक्वल टू 171.5 लैम्डा, और अगर पाथ डिफरेंस 0.01029 सेंटीमीटर है तो आप वेवलेंथ निकालो। तो हम क्या जान रहे हैं, ये इतने टाइम्स वेवलेंथ है, ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, वेवलेंथ निकालना, पाथ डिफरेंस गिवन है, तो पहले देख लेते हैं हम लोग, हम देख रहे हैं कि ये 343/2 है, ये एक ऑड मल्टीपल नहीं है लैम्डा बाई 2 का, तो इसका मतलब पक्का एक डार्क फ्रिंज होगा, क्वेश्चन के अनुसार ये गिवन भी है ये, तो ना लैम्डा तो हम आसानी से निकाल लिए, हमने ये भी बता दिया कि डार्क फ्रिंज था। एक यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में जो डिस्टेंस होता है ना दो सोर्सेज के बीच में, यानी छोटा डी जो होता है 0.1/π mm है, और डिस्टेंस स्क्रीन का सोर्स से 25 सेंटीमीटर है, स्क्रीन का सोर्स है 25 यानी कैपिटल डी जो है वो 25 सेंटीमीटर, वेवलेंथ भी गिवन है आपको, एंगुलर पोजीशन पूछा फर्स्ट डार्क फ्रिंज का यानी एन लैम्डा बाई डी, ओके फर्स्ट डार्क पूछ रहा है आई एम सॉरी, यानी 2 − 1/2 यानी 1/2 लैम्डा बाई डी, लैम्डा हमें पता है, स्मॉल डी भी पता है, सबको यूज करते हैं हम लोग, लैम्डा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पाई, सब डाल देंगे तो आएगा क्या 0.45, दिस इज़ द रिक्वायर्ड एंगुलर पोजिशन इन रेडियंस। तो ये हो गया हमारा पूरा इंटरफेरेंस कंप्लीट, हमने इंटरफेरेंस कंप्लीट कर लिया, वेवफ्रंट्स के टाइप्स पढ़ लिए, और एक्चुअली यही इंपॉर्टेंट सिलेबस है इसका। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ेंगे, पोलराइजेशन, कंप्लीट पोलराइजेशन, तो उसका इंतज़ार कीजिए, जल्दी वीडियो वो डालेंगे हम, और अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए, और अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।